Hello friends, I welcome you all to my channel Literary Pop. Today we are going to talk about William Shakespeare's famous sonnet, Let me not to the marriage of true minds admit impediments. William Shakespeare wrote 154 sonnets. This is a sonnet by Shakespeare which contains 14 lines. It is also known as Elizabethan and Shakespearean sonnet. Shakespearean sonnet have 3 quatrains and a couplet. Quatrain is known for 4 lines and couplet is known for 2 lines. Shakespeare used iambic pentameter in it. His theme is AB AB CD CD EF EF GG. He wrote this poem during 1590s. It was published on May 20th, 1609 by Thomas Thorpe. This poem is dedicated to fair youth, Earl of Southampton. Let me not to the marriage of true minds admit impediments. Love is not love, which alters when it alteration finds, or bends with the remover to remove. इस स्टेंजा में पोएट मैरिज ऑफ ट्रू माइंड्स, यूनियन ऑफ ट्रू माइंड्स, ट्रू लवर्स के यूनियन के बारे में बात कर रहे हैं. कवि कहता है कि वो प्यार जो सच्चा प्यार होता है वो किसी भी तरीके इम्पेडिमेंट, किसी भी तरीके के हिंड्रेंस, किसी भी तरीके के बाधा को स्वीकार नहीं करता है. लेट मी नॉट टू एडमिट. हियर पोएट इज कहिंग आई एम नॉट रेडी टू एक्सेप्ट. मैं ये बात स्वीकार करने के लिए ही तैयार नहीं हूं कि ट्रू लवर्स को कोई भी बाधा, इम्पेडिमेंट, कोई भी बाधा उन्हें चेंज कर सकती है, उन्हें परेशान कर सकती है. आगे की लाइन में लव इज नॉट लव विच ऑल्टर्स व्हेन इट ऑल्ट्रेशन फाइंड. कवि कहता है कि वो प्यार ही नहीं है जो किसी परिस्थिति की वजह से बदल जाए. परिस्थिति, कठिन परेशानी आने के बाद यदि कोई चीज बदल जाती है, यदि आपका प्यार बदल जाता है तो वो सच्चा प्यार है ही नहीं. लव इज नॉट लव. आगे वो कहते हैं और बैंड्स विद द रिमूवर टू रिमूव. या फिर वो झुक जाए या कमजोर पड़ जाए तो वो आपका सच्चा प्यार है ही नहीं. फर्स्ट स्टेंजा में विलियम शेक्सपियर एम्फेसाइज करते हैं इस चीज को श्योर करने के लिए कि जो ट्रू लव है उसको कोई भी डिफिकल्टी, कोई परेशानी, कोई भी डिफिकल्टी उसको चेंज नहीं कर सकती है. In the second stanza, oh no, it is an ever fixed mark that looks on tempest and is never shaken. It is the star to every wandering bark, whose worth unknown, although his height be taken. In this stanza, poet says this true love is like a fixed mark, जिसको हिलाया नहीं जा सकता है, which is permanent, like a pole light. आगे वो कहते हैं that looks on tempest and is never shaken. Even tempest, storm, difficulties, challenges, even challenges आने पर, storm आने पर भी उसको नहीं हिलाया जा सकता है. वो अपने जगह पर, true love अपने जगह पर बना रहता है. Here he gives the example of pole light which is permanent. Further he says it is the star to every wandering bark. Star is here for North Pole, North Star, which is fixed, which is permanent, and which shows way to wandering bark. Wandering bark, जो शिप अपना रास्ता भटक गए हैं, तो वो स्टार उनको रास्ता दिखाता है. उसी तरीके से ट्रू लव जो अपने रास्ते से भटक गए हैं उनको एक रास्ता दिखाता है. Further he says, whose worth unknown, although his height be taken. In this line, poet says कि although उसकी हाइट को नापा जा सकता है बट उसकी वैल्यू को नहीं लगाया जा सकता क्योंकि उसकी वैल्यू बहुत ज्यादा है. His worth unknown, उसकी वैल्यू का हम अंदाजा नहीं लगा सकते. Love's not time's fool, though rosy lips and cheeks within his bending sickle's compass come. Love alters not with his brief hours and weeks, but bears it out even to the edge of doom. In this stanza, poet emphasize करते हैं, personified करते हैं टाइम को और कहते हैं love is not time's fool,
कि प्यार को समय के द्वारा फूल या समय का स्लेव सर्वेंट नहीं बनाया जा सकता। लव इज इटर्नल। समय उसको फूल नहीं बना सकता है, समय उसको अपना सर्वेंट नहीं बना सकता है। दो रोजी लिप्स एंड चीक्स within his bending sickle's compass come. Sickle is this instrument which is used to cut crops. क्रॉप्स को कट करने के लिए ये इंस्ट्रूमेंट, ये सिकल यूज होता है। यहाँ पर पोएट कहते हैं कि जैसे सिकल के कंपस में आकर के हर चीज कट जाती है, और उसी तरीके से समय टाइम के अंदर आकर के सारी ब्यूटी, रोजी लिप्स, चीक्स, सारी ब्यूटी खत्म हो जाती है। समय के साथ सारी सुंदरता फेड हो जाती है। लव ऑल्टर्स नॉट विद हिज ब्रीफ आवर्स एंड वीक्स। लेकिन वो एम्फेसाइज करके कहते हैं कि प्यार नहीं बदलता है। लव ऑल्टर्स नॉट विद हिज ब्रीफ आवर्स एंड वीक्स। चाहे कितने घंटे या हफ्ते या महीना कितना भी टाइम लगे, लेकिन प्यार नहीं बदलता है। समय प्यार को, सच्चे प्यार को नहीं बदल सकता है। समय के साथ साथ आपकी सुंदरता खत्म हो सकती है, आपकी स्ट्रेंथ खत्म हो सकती है, लेकिन सच्चा प्यार कभी भी खत्म नहीं होता। आगे वो एम्फेसाइज करते हैं, बट बेयर्स इट आउट इवन टू द एज ऑफ डूम। एज ऑफ डूम, डूम्स डे के लिए, कयामत के दिन के लिए यहाँ पर यूज किया गया है कि कयामत के दिन तक भी वो उनका प्यार खत्म नहीं होता है। सच्चा प्यार हमेशा बरकरार रहता है। कोई भी परिस्थिति आए, कोई भी सिचुएशन आए, इवन कयामत, एज ऑफ डूम, डूम्स डे, कयामत के दिन तक भी वो प्यार बरकरार रहता है। समय शरीर को छीन कर सकता है, कमजोर कर सकता है, सुंदरता खत्म कर सकता है, लेकिन सच्चा प्यार कभी खत्म नहीं होता है। Now there is a heroic couplet. In these lines, poet says, "If this be error and upon me proved, I never writ, nor no man ever loved." इस कपलेट में पोएट एम्फेसाइज करता है और इस चीज को एम्फेसाइज करता है और कहता है कि वॉट एवर आई हैव रिटन, जो कुछ मैंने लिखा है, यदि कोई भी मेरे ऊपर इसको गलत प्रूव कर देता है कि जो भी मैंने लिखा है वो गलत है, तो मैं ये मान लूंगा कि मैंने कभी नहीं लिखा। आई नेवर रिट नॉर नो मैन एवर लव। और ना ही कभी किसी व्यक्ति ने सच्चा प्यार किया। अगर कोई भी मेरी इस बात को प्रूव कर देता है कि जो कुछ मैंने लिखा है वो गलत है, तो ये बात मैं मान लूंगा कि मैंने कभी नहीं लिखा और ना ही कभी किसी ने सच्चा प्यार किया। Thank you for watching. Please like, share and subscribe.